लक्ष्य हमें तय करना है, चुनौतियों को पार कर अपना रास्ता बनाते हुए मंजिल तक निश्चित ही पहुंचना है। भारत के लिए आज का दिन रेल के इतिहास में एक नए युग का प्रारंभ है। भारतवासियों, इस कुशल, दक्ष, आश्चर्यजनक, सर्वगुण संपन्न ट्रेन के लिए हम हमारे रेल अधिकारियों को विश्व स्तरीय प्रशिक्षण देंगे। हम माननीय प्रधानमंत्री जापान हिज एक्सेलेंसी मिस्टर शिंजो आबे और भारत के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी से अनुनय करते हैं कि कृपया हाई स्पीड रेल प्रौद्योगिकी प्रशिक्षण संस्थान वडोदरा की आधारशिला पट्टिका का अनावरण करें, रिमोट का बटन दबाकर। जी हाँ, इस इंस्टीट्यूट वडोदरा का अनावरण किया गया, शिलान्यास पट्टिका का अनावरण। और ये देखिए साइट, इसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट वडोदरा की साइट का बहुत ही लाइव फीड आपको हम दे रहे हैं। काम का शुभारंभ भी हो चुका है। बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। अब हम माननीय प्रधानमंत्री जापान तथा भारत के माननीय प्रधानमंत्री से विनम्र अनुनय करते हैं कि कृपया इस ड्रीम प्रोजेक्ट की शिलान्यास पट्टिका का रिमोट द्वारा अनावरण करके भूमि पूजन को संपन्न करें। जी हाँ, भारत की तेजी से चलती विकास यात्रा की एक और सौगात, दोनों देशों की मित्रता का एक बहुत ही ऐतिहासिक पल। बहुत बहुत मुबारक हो।